ओ नहीं यार, मुर्गी मर गई है। आज यार मैं ना काफी खुश हूँ और मेरे साथ यार साढ़े के साढ़े देसी चूजे भी ना एंजॉय कर रहे हैं। और यार साढ़े के साढ़े मिनटों में यार चूजे ही चूजे हो गए हैं। नया अंडों को दोस्त मैं ना पिजन्स के नीचे रखने का सोच रहा हूँ। आपने मुझे बताना है कि अंडे किसके हैं। चूजों को बंद करने के बाद मैं यार चारा लेने आ जाता हूँ। चारा लेके आता हूँ दोस्तों, मैं यार रैबिट्स को और दूसरे परिंदों को डाल देता हूँ। और साथ यार मुझे पता चलता है कि हमारे यार पिजन्स ना दोबारा से अंडे देने वाले हैं। 2-3 घंटे बाद मुझे पता लगता है कि आज हमारी सबसे प्यारी मुर्गी हमें छोड़ के चले गई है। पता नहीं यार इसको एकदम से क्या हुआ है, लेकिन यार मेरा तो ना कसम से दिल ही टूट गया है। अभी यार मैं ना मुर्गी को दफनाने जा रहा हूँ। कल दोस्तों बारिश यार काफी ज्यादा आई थी, उसको देखने के लिए लाइक और फॉलो लाजमी करें।